हेलो दोस्तों, आज मैं ग्रीनलैंड में हूँ। क्या आप कभी ग्रीनलैंड आए हो? अगर आए हो तो ज़रा कमेंट में बताओ आपको कैसा लगा। मैंने सुना यूएस अब ग्रीनलैंड को खरीदने वाला है, तो इसके लिए मैंने ये छोटा सा वीडियो आपको ग्रीनलैंड का मैंने आपको शेयर किया है। ज़रा देखें कितना खूबसूरत